तो दोस्तों आज मैं अपने न्यू हॉलैंड से दो ट्राली को लेकर अपने घर जा रहा था, तभी हमारे ट्रैक्टर का ब्रेक फेल हो जाता है और हमारा ट्रैक्टर कीचड़ में जा फंस जाता है और काफी देर कोशिश करने के बाद भी कीचड़ से नहीं निकला। तो मैं रोहित भाई को फोन किया और बोला कि अरे रोहित भाई अपनी थार लेकर कीचड़ वाले खेत पर आओ, हमारा ट्रैक्टर फंस गया है। और रोहित भाई कहते हैं कि मैं अभी आता हूँ। थोड़ी देर बाद रोहित भाई अपनी थार को लेकर आ जाते हैं। तो दोस्तों टोचन लगाने से पहले जो भी निशु भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करें और हम टोचन लगा लेते हैं और हमारा ट्रैक्टर ट्राली को लेकर कीचड़ से निकल जाता है। और रोहित भाई कहते हैं कि सभी लोग वीडियो को लाइक करो।